दुनिया का सबसे बड़ा पैसेंजर प्लेन एयरबस A380 एक उड़ान में कितना पैसा कमाता है? चलिए दिल्ली से दुबई की फ्लाइट का आसान हिसाब समझते हैं। अगर इसकी करीब 525 सीटें फर्स्ट क्लास, बिजनेस और इकोनॉमी पूरी तरह फुल हों, तो ये एक फ्लाइट से लगभग 1 करोड़ 70 से 80 लाख रुपए तक कमा सकता है। लेकिन रुकिए, ये पूरा पैसा मुनाफा नहीं होता। जब इसमें फ्यूल, क्रू सैलरी, एयरपोर्ट फीस, इंश्योरेंस और मेंटेनेंस जैसे खर्च जोड़ते हैं तो कुल खर्च करीब 50 लाख रुपए के आसपास बैठता है। यानी आखिर में एक सिंगल फ्लाइट पर इसका असली मुनाफा लगभग 1 करोड़ 20 लाख रुपए तक पहुंच सकता है। मतलब एक उड़ान और करोड़ों की कमाई।